नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन दिल से कहता है ना, हमारे नबी फरमाते हैं कि कोई भी परेशान शख्स, कोई भी मुसीबत ज़दा, कोई भी शख्स जो तकलीफ में है, बीमारी में है, परेशानी में है, इस अल्फाज से, इन अल्फाज से अल्लाह ताला को पुकारता है, अल्लाह ताला उसकी